अरे ये आवाज कैसी? अरे बहू, क्या हुआ? कुछ नहीं मम्मी जी। पर तू ऐसे पीछे मुंह करके क्यों खड़ी है? तभी लड़की गुब्बारा फुलाकर पेट में लगा लेती है। उसकी सासू माँ पूछती है क्या हुआ? फिर लड़की कहती है कुछ नहीं, पेट में दर्द हो रही थी। तभी दोनों जाने लगती हैं। पीछे से एक ड्राइवर आकर कहता है छोटी मालकिन प्रेग्नेंट नहीं है, सिर्फ होने का नाटक कर रही हैं। तभी ड्राइवर सारी सच्चाई बता देता है। फिर लड़की गुब्बारा निकाल कर कहती है हाँ मैं प्रेग्नेंट नहीं हूँ, मैं माँ नहीं बन सकती, लेकिन मैंने ये सब अपनी खुशी के लिए नहीं किया। आप लोग मुझे प्रेग्नेंट देख के इतना खुश थे तो मैं आपको बता नहीं पाई। तभी लड़की माफी मांगते हुए कहती है मुझे माफ कर दीजिए। और उसकी सासू माँ ने जो किया लड़की के साथ आप देखकर चौंक जाएंगे। उसकी माँ उसे माफ कर दे। बेटा मैं जानती हूँ तुम बहुत दुखी रहते हो, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दो, तुम्हारा सारे मनोकामना पूरा होगा।